प्रकृति की सुंदर छटा बिखेरते हुए सुबह का सूर्योदय कितना सुंदर लगता है। और जब ये हिमालय की पहाड़ियों के पीछे से धीरे धीरे उगता है तो अपनी किरणों को किस प्रकार से बादलों को भी चमकाते हुए पूरे आसमान की लालिमा में बदल जाता है। और धीरे धीरे सूर्य की किरणें ऊपर उठती हैं और सूर्योदय का एक मधुर अनुभव एहसास हमें मालूम होता है। ये प्रकृति के दृश्य बहुत ही सुंदर लगते हैं सुबह के समय। सूर्योदय का जो आनंद सिर्फ हम लोग नहीं लेते, लेकिन जो ये पक्षियां हैं ये भी चारों ओर से चहचहाने लग जाती हैं और अपनी मधुर संगीत की ध्वनियों को पूरे वातावरण में फैला देती हैं। बहुत ही सुंदर लगता है जब सूर्योदय के साथ साथ इन पक्षियों की मधुर धुनें हमारे कानों पे पड़ती हैं तो एक सुखद अनुभव हमें होता है। धीरे धीरे सूर्य किस प्रकार से सुबह के समय हमारे चारों तरफ रोशनी फैलाता है, उसका एक सुंदर दृश्य आपके आँखों के सामने है। और दोस्तों, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती हो तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कीजिएगा, दोस्तों को शेयर कीजिएगा और लाइक ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद।